ये मेरा सोनू है और इससे मैं बहुत प्यार करती हूँ और सोनू हमेशा मेरा हुक्म मानता है। और मैं कहती हूँ जब जिन लोगों ने जानवर रखे हैं उनके साथ प्यार किया करे और उनको अच्छी तरह उनको केज धोया करे, साफ़ किया करे और इनको फीड डाला करे। और जब क्या कहते हैं गर्मी है, आप कुछ जाओ ऊपर रखो छत पे और जानवरों को पानी डालो और जानवर जो से है ना आपसे प्यार, उनसे प्यार किया करो। और सोनू बाय बाय, क्या हाल है, ठीक हो? सोनू मेरा बच्चा है।